وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا احباب ذی وقار اندر کی آواز بتاؤ اندر کی آواز بتاؤ اندر بتاؤ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی زندگی انتہائی پاکیزہ اور انتہائی خوبصورت زندگی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شان مقام عزت رتبہ اور بلندی اور آپ دے فرمان دی حیثیت اور روب اور دبدبہ دنیا کائنات دے اندر ہر ایک نے پہچانے ہیں اور منے ہیں۔ گویا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا شان اور آپ دا مقام جس قدر زیادہ بیان کیتا جائے اس قدر زیادہ کم ہے۔ پیارے بھائیو، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث آ جائے، آپ دا فرمان آ جائے، آپ دی زبان مبارک دے الفاظ آ جان، اس تو بعد کسے بڑے چھوٹے دی بات دی کوئی حیثیت نہیں رہ جاندی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی زندگی دے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ پاک نے معراج کروایا۔ معراج دے موقع تے تمام انبیاء نے آپ دے مقام نو پہچانے ہیں، آپ دی شان نو پہچانے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جدوں سب تو پہلے آسمان تے گئے، حضرت بابا جی آدم علیہ السلام نال ملاقات ہوئی، تو نبی علیہ السلام نے کوئی اپنا تعارف نہیں کروایا یا حضرت جبریل نے نبی پاک دا کوئی تعارف نہیں کروایا، بلکہ حضرت بابا جی آدم علیہ الصلوۃ والسلام دی جدوں ملاقات نبی پاک نال ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نو حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہن لگے کہ مرحبا بابن صالح، مرحبا موس ویلکم، جی آیا نو میرے نیک بیٹے۔ اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سمیت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی ستاں آسمانہ تے مختلف انبیاء دے نال ملاقات ہوئی، کسے نبی دے سامنے نبی پاک نے اپنا تعارف نہیں کروایا، بلکہ ہر نبی نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا شان سمجھے ہے اور مقام پہچانے ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو بڑے اچھے اچھے القابات دے نال پکارے ہے اور نوازے ہے۔ یعنی میں دسنا یہ چاہنا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی شان نو پہچانو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام دے مقام نو پہچانو، آپ دی بات، آپ دی حدیث، آپ دا قول مبارک جدوں ساڈے کناں دے اندر آ جائے ساڈے اتے ایک منفرد کیفیت نظر آنی چاہی دیئے، ساڈے اتے اس حدیث دا، اس کلام پاک دا، اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے فرمان دا بالکل واضح اثر نظر آنا چاہیدا ہے۔ لیکن افسوس دی بات اے وے، اسی سیرت النبی دے جمعے وی پڑھنے ہاں، اسی سیرت النبی دے جلسے وی کرنے کرانے ہاں، اسی سیرت النبی دے حوالے دے نال پروگرام بھی کرنے کرانے ہاں، لیکن میرے پیارے بھائیو، جیویں نبی علیہ السلام دی حدیث پاک ساڈے سامنے آندی ہے اسی اودے تے توجہ نہیں دیندے، اسی اودے تے عمل نہیں کردے، اسی اودے رد دے اندر کوشش کرنے ہاں کہ کسے طرح میں اپنا کام کر لواں تے حدیث تے عمل نہ کرنا پی جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث نو اٹھا کے دیوار تے مار دینے ہاں۔ نہ میرے پیارے بھائیو، ہر بندے نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا شان سمجھیا ہے۔ یار، اس دور دے اندر بھی
अगर कोई बंदा औरतों के नाल जुलम करता है, इस दौर के अंदर भी अगर कोई बंदा मर्दों पर जुलम करता है, वो जाहलीयत वाली जिंदगी गुजार रहा है, उन्हें नबी पाक का मकाम नहीं समझिया, उन्हें नबी पाक के आने का मकसद नहीं समझिया, उन्हें नबी पाक का शान और इज्जत नहीं समझी। अल्लाह के बंदो आ जाओ, कुरान ते कट्ठे हो जाइए, आ जाओ नबी सुल्तान के फरमान ते कट्ठे हो जाइए। जिन्ना लोगों ने नबी सुल्तान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस नो अपना ओढ़ना बिछाना बनाया है, रब ने उन्होंने इज्जत भी अता की है, रब ने उन्होंने मकाम भी अता किया है, रब ने उन्होंने बुलंदियां भी अता कीतियां ने, रब ने उन्होंने बादशाहत भी अता की है। आइए नबी पाक अली सलातुसलाम दी शान दुनिया कायनात दे हर हर जर्रे ने समझिए, हर हर दरख्त के पत्ते ने समझिए, हर हर पहाड़ के जर्रे ने समझिए। आओ मैं चंद वाकियात तुहाडी खिदमत च पेश करना चाहना। अल्लाह दे बंदो आ जाओ नबी अली सलातुसलाम दी शान और मकाम नू समझिए और पहचानिए। जिन्नी देर तक साढ़े दिल के अंदर नबी पाक का मकाम और नबी अली सलातुसलाम दी शान की पहचान नहीं है, उन्नी देर तक असी नबी पाक के पिछे नहीं चल सकते, उन्नी देर तक असी इत्तेबाए सुन्नत के हामी नहीं बन सकते, उन्नी देर तक असी मुहिब्बे रसूल सच्चे नहीं बन सकते। वेखो ना असी मुहब्बत के दावे ते बड़े करने हैं, असी इश्क के दावे ते बड़े करने हैं, असी प्यार के दावे ते बड़े करने हैं, लेकिन टस तो मस होने वास्ते तैयार नहीं, लेकिन अपनी जुबान नू पाक करने वास्ते तैयार नहीं, लेकिन अपने कारोबार नू झूठ तो पाक करने वास्ते तैयार नहीं, लेकिन अपने माँ बाप के नाल अपना ताल्लुक मजबूत और अच्छा करने वास्ते तैयार नहीं। आओ लोगो अल्लाह पाक ने कुराने पाक अंदर की फरमाया है, अल्लाह फरमा रहे ने ऐ मेरे महबूब पैगंबर नबी ये कुल कायनात अल्लाह दे हबीब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जी ऐलान फरमा दियो, मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबी आओ लोगो हर चीज़ ने मेरे पैगंबर दा मेरे पैगंबर अलैहि सलातु वस्सलाम दा शान पहचाने है, हर चीज़ ने मेरे पैगंबर दा मकाम पहचाने है। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातु वस्सलाम आप अलैहि सलातु वस्सलाम हीरा पहाड़ी दे उपर चढ़ जाते हैं, तवज्जो मेरे वाल, मैं बुखारी शरीफ खोल के पढ़ रहा हाँ, नबी पाक अलैहि सलातु वस्सलाम इस तरह हीरा पहाड़ी के उपर चढ़ जाते हैं। ये हीरा पहाड़ी हो वे जिदे अंदर नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के उत्ते नबुव्वत दा आगाज होया, वही का आगाज होया है। हजरत जिब्राईल अलैहि सलातु वस्सलाम मेरे पैगंबर से वही लैके आते रहे, मेरे पाक पैगंबर इस तरह हीरा पहाड़ी के उत्ते खड़े ने, हीरा पहाड़ी ने हिलना शुरू कर दिता है, हीरा पहाड़ी ने जुंबश करना शुरू कर दिता है, हीरा पहाड़ी ने हरकत करना शुरू कर दिता है, हीरा पहाड़ी ने लरजना शुरू कर दिता है, कंबना शुरू कर दिता है। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उस कुन हीरा, उस कुन हीरा, उस कुन हीरा, हीरा ठहर जा, हीरा रुक जा, हीरा ठहर जा, हीरा थम जा। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम ने एक लफज बोलिया, उस कुन अलिफ सीन काफ नून चार हरफ मेरे पैगंबर ने बोले ने, चार हरफ हीरा पहाड़ी वास्ते बोले ने, हीरा पहाड़ी का मना टना दे हिसाब दे नाल वजन होएगा, हीरा पहाड़ी का हुजम किस कदर बड़ा होएगा। मेरे पाक पैगंबर ने चार हरफ बोले ने, हीरा पहाड़ी उथे ठहर जाती है, हीरा पहाड़ी उत्थे ही थम जाती है, हीरा पहाड़ी उत्थे ही रुक जाती है। ए इतनी बड़ी हीरा पहाड़ी मेरे पैगंबर दे चार हरफ सुन के मेरे पैगंबर दा हया कर दिए, मेरे पैगंबर दा एहतराम कर दिए, मेरे पैगंबर दा कहना मन दिए, मेरे पैगंबर दे एहतराम दे अंदर हीरा पहाड़ी रुक गई, हीरा पहाड़ी ठहर गई, हीरा पहाड़ी थम गई। एक छे फुट का इंसान नबी पाक दियां
ਕਿੰਨੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੇਕਿਨ 6 ਫੁੱਟ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਰੁਕਿਆ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਲੇਕਿਨ 6 ਫੁੱਟ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਰੁਕਿਆ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ, ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ। ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਪਰਮਿਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰਾਬ ਨੂੰ ਆਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਸ਼ਾਵਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਆਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਓਏ ਹੀਰਾ ਪਹਾੜੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਕਦਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਜ਼ਨੀ ਔਰ ਹੁਜਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ 4 ਹਰਫ ਸੁਣ ਕੇ ਠਹਿਰ ਗਈ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ 4 ਹਰਫ ਸੁਣ ਕੇ ਰੁਕ ਗਈ, ਥੰਮ ਗਈ ਹੈ। ਓਏ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੋ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਸਮਝੋ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਔਰ ਮਕਾਮ ਔਰ ਹੈਬਤ ਸਮਝੋ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਆ ਜਾਏ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਰੁਕ ਜਾਏ, ਸਾਹਮਣੇ ਬਾਪ ਆਏ ਬਾਪ ਨੂੰ ਛੋੜ ਦਿਆ ਕਰ, ਸਾਹਮਣੇ ਬਰਾਦਰੀ ਆ ਜਾਏ ਬਰਾਦਰੀ ਛੋੜ ਦਿਆ ਕਰ, ਸਾਹਮਣੇ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਏ, ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਏ, ਇਮਾਮ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਏ, ਉਹਨੂੰ ਠੁਕਰਾ ਦਿਆ ਕਰ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਗਾ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗਲੇ ਦੀ ਮਾਲਾ ਬਣਾ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਾਥੇ ਦਾ ਝੂਮਰ ਬਣਾ। ਆਓ ਮੈਂ ਇੱਕ ਔਰ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲੀ ਵਸੱਲਮ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੱਲਦਿਆਂ ਚੱਲਦਿਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇੱਕ ਊਂਟ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਊਂਟ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਊਂਟ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਊਂਟ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਊਂਟ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਪਾਕ 'ਤੇ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਊਂਟ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਫੈਸਲਾਬਾਦੀ ਉਹ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਕਰਿਆ, ਜੇ ਬੜੇ ਦਰਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਊਂਟ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹੈ। ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਊਂਠ ਰੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਊਂਠ ਦੇ ਆਂਸੂਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੋੜਿਆ, ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਰੋਂਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਮੂੰਹ ਮੋੜ ਲੈਂਦਾ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਰੋਂਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਮੂੰਹ ਮੋੜ ਲੈਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦੁਖੀ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਮੂੰਹ ਮੋੜ ਲੈਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਭਰਾ ਮਾੜਾ ਤੇ ਤੂੰ ਮੂੰਹ ਮੋੜ ਲੈਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਊਂਠ ਦੇ ਆਂਸੂਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੋੜਿਆ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਤੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਖ ਸਮਝਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਭਰਾ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਦੀਸ਼ੁਦਾ ਭੈਣ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਤੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਖ ਸਮਝਿਆ। ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਊਂਠ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋਏ, ਫਮਾ ਸਾਹ ਅਲਾ ਜ਼ਿਫਰਾ, ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਉਹਦੇ ਔਰ ਕਰੀਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਸ਼ਫਕਤਾਂ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਉਹਦੀ ਕੰਨ ਪੱਟੀ 'ਤੇ ਫੇਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਊਂਟ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਹੱਥ ਫੇਰਨਾ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਦਾ ਮਾਲਕ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਾਲਕ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਹਦੇ ਮਲਕੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਸਿਹਾਬਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਅਨਸਾਰੀ ਸਿਹਾਬੀ ਹੈ, ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇੱਤਾ ਕਿੱਲਾ ਫੀ ਹਾਜ਼ੇ ਹਿਲਬਾਇਮ, ਉਹ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਕੋਲ ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਜਾਈ, ਉਹ ਜਾਮਲਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਜਾਈ। ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੋ, ਮਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਜਾਓ, ਉਹ ਬਾਪ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਜਾਓ, ਉਹ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦੀ ਹਿੱਲਤ ਹੁਰਮਤ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਜਾਓ। ਉਹ ਜਵਾਨਾਂ, ਆਪਣੀ ਅੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਰਮ ਅਤੇ ਹਯਾਤ ਅਤੇ ਗੈਰਤ ਪੈਦਾ ਕਰ, ਆਪਣੀ ਤਨਹਾਈ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲੰਬੇ ਸਜਦੇ ਪੈਦਾ ਕਰ। ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਿਬਰੀਆਈ ਦੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ, ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਭਾਗ ਲਗਾ ਦੇਗਾ, ਰੱਬ ਤੇਰੀ ਬਾਂਹ ਫੜ ਲਏਗਾ, ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਤਰੱਕੀਆਂ ਔਰ ਅਰੂਜ ਅਤਾ ਕਰੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੀ ਅੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੈਰਤ ਪੈਦਾ ਕਰਨੀ ਹੋਏਗੀ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਲਾਲ ਰੋਜ਼ੀ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਜਜ਼ਬਾ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ ਹੋਏਗਾ, ਆਪਣੇ ਬੁੱਢੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਹੋਏਗਾ, ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਔਰ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨਾ ਹੋਏਗਾ, ਰੱਬ ਤੇਰੀ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਰਾਤ ਚੁਗਣੀ ਤਰੱਕੀਆਂ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਖ ਸਮਝਿਆ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਪਰਿੰਦਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਖ ਸਮਝਿਆ। ਆਓ ਮੈਂ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਜ਼ਰਾ ਬਹਾਰ ਪੈਦਾ ਕਰੋ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ
सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मैं कुर्बान जावा नबी पाक इस तरह सफ़र कर रहे ने फैसलाबादी मेरे वाल वेख्या जे नबी पाक अली सलाम इस तरह सफ़र करद्या करद्या मेरे पैगंबर नो कज़ाए हाजत की जरूरत पै गई है। पाक पैगंबर इस तरह अलग हो जाते ने काफले तो अलग हो जाते ने साइड दे हो जाते ने मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दे सर मुबारक दे उत्ते एक चिड़िया आ जाती है। चिड़िया मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दे सर मुबारक से इस तरह चक्कर लगाना शुरू हो जाती है। मेरे पाक पैगंबर इस्लाम फरागत हुई फारग होए मेरे पाक पैगंबर ने इस तरह फाख्ता वेखिया चिड़िया देखिया मेरे पाक पैगंबर उस फाख्ता के दर्द न समझ लिया मेरे पाक पैगंबर ने उस चिड़िया के दर्द न समझ लिया मेरे पाक पैगंबर यार मैं दुनिया कायनात के माहरे नफसियात मैं अपने पैगंबर की जुत्ती तो कुरबान कर दिया और मेरे पैगंबर ने तो जानवर का दुख भी समझिया और मेरे पैगंबर ने ते चिड़िया का दुख भी समझिया और तेनू अपने माँ बाप का दुख समझ नहीं आता तेनू अपनी औलाद का दुख समझ नहीं आता तेनू वड्डे भरा का दुख समझ नहीं आता। खैर नबी अली सलातुसलाम फौरन नबी पाक अपने सहाबा दे कोल आए मेरे पाक पैगंबर फरमाते ने मेरे सहाबा मेरे सहाबा मेरे सहाबा इस चिड़िया जिन्हें दुख दिता ओदा बच्चा फौरन वापस कर दियो ओदा बच्चा फौरन लुटा दियो। मैं मुहम्मद दे कोलो इस चिड़िया का दुख वेख्या नहीं जाता मैं मुहम्मद दे कोलो इस फाख्ता दो दुख वेख्या नहीं जाता इस फाख्ता दी बेकरारी इस फाख्ता दी दिल दी बेकरारी मैं मुहम्मद दे कोलो वेखी नहीं जाती। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यार तेरी माँ रोई जाए तू अगों कहना माँ नू आदत रोंदी है बाप तेरा तेरे रवैये तेरे किरदार तमीजी तेरी बदकमाशी और तेरी बदजबानी की वजह तो रो पे तो तू कहना कारी साहब छोड़ो कारी साहब प्यो आंसू कढ़न की जाच ही बड़ी है इनू तो आदत पै गई है भैड़ी आदत पै गई है ओदे अगे रो ओदे अगे रो ओदे अगे रो अस्तग़फिरुल्लाह नऊज़ बिल्ला। मेरे पाक पैगंबर ने फाख्ता दे दिल दियाँ बेकरारियां भी समझिया ने अवीरे ओ सीरत पढ़ना बड़ा आसान है सीरत बयान करना बड़ी आसान है और जलसे जलूस करना ते बड़े आसान ने और मेरे पैगंबर दियां जुल्फां दी शान बयान करना ते बड़ी आसान है मेरे पैगंबर दे चेहरे दा हुसन बयान करना ते बड़ा आसान करना चाहिए लेकिन मेरे वीर मेरे पैगंबर दी सीरत नू अपनाना ऐ बड़ा मुश्किल काम है कोशिश कर अल्लाह पाक तेरे वास्ते आसानियां करेगा। लो मैं दुआ करना आमीन किया जी अल्लाह सोनिया सानू जिंदगी दे एक एक लम्हे नू मेरे पैगंबर दे तरीके दे मुताबिक गुजारन दी तौफीक अता फरमा दे। नबी पाक अली सलातुसलाम वाह मैं कुर्बान जावा मैं एक और प्यारा वाकया सुनावा तो वजो मेरे वाल ए मुस्लिम शरीफ का वाकया पाक पैगंबर इस तरह सफ़र कर रहे ने रस्ते दे अंदर नबी पाक नू कज़ाए हाजत की जरूरत पै गई पाक पैगंबर इस तरह साइड दे हो जाते ने मेरे पाक पैगंबर नू कोई ओट नहीं मिल रही कोई परदे वाली जगह नहीं मिल रही कोई सामने कोई चीज़ होवे ते मेरे पैगंबर कज़ाए हाजत फरमा लैन मेरे पाक पैगंबर नू कोई चीज़ नहीं मिल रही दूर नबी पाक नू दो दरखत नज़र आ रहे ने दूर मेरे पैगंबर नू खजूरां दे दो दरखत नज़र आ रहे ने वीर यो तवज्जो मेरे वल करे आजे पहाड़ा ने भी मेरे पैगंबर दा एहतराम कीता है ए नबी अली सलातु वसलाम दा एहतराम अंबिया ने भी समझे है मेरे पैगंबर दा एहतराम ते अल्लाह दे फरिश्तियां ने भी समझे है अल्लाह अकबर कबीरा पाक पैगंबर अली सलातु वसलाम उन्हां दरख्तां दे करीब जांदे ने इस तरह एक दरखत दी टहनी नू पकड़ के नबी पाक अली सलाम फरमाते ने मैं तेनों हुक्म देना अल्लाह दे हुक्म दे नाल तू मेरे नाल चलना शुरू हो जा। अल्लाह अकबर कबीरा वीरियो नबी पाक भी चले ने ते नाल नाल दरखत भी चल पे आए मेरे पैगंबर भी टुरे ने ते नाल नाल दरखत भी टुर पे आए। अल्लाह अकबर कबीरा मेरे पैगंबर चलते जा रहे ने ते दरखत भी चलते जा मैं लंबी हदीस मुख्तसर कर रहा टाइम की किल्लत की वजह तो नबी अली सलातुसलाम इस तरह चलते जा रहे ने ते मेरे पैगंबर दे नाल नाल दरखत भी चलते जा रहे ने। अल्लाहु अकबर कबीरा मेरे पैगंबर रुक जाते ने ते दरखत भी रुक जाते ने और मेरे पैगंबर नू वेख के दरखत भी रुक गए ने तू नहीं रुकया तू नहीं रुकया तू हराम तो नहीं रुकया बदतमीजी तो नहीं रुकया बदकमाशियां तो नहीं रुकया फिल्मां वेखन तो नहीं रुकया लव स्टोरियां वेखन तो नहीं रुकया ओए दरखत मेरे पैगंबर
पैगंबर दे इशारे ते रुक गए। मेरे पाक पैगंबर ने रोकया ते रुक गए ने। तू नहीं रुकया, मां बाप दी बदतमीजी तो नहीं रुकया, मां बाप दे नाल गलत अल्फाज बोलन तो नहीं रुकया। मेरे वीर नबी अली सलातो सलाम दा एहतराम ते दरख्तां ने भी कीता है। नबी पाक फरमांदे ने मैं ना मक्के अंदर एक ऐसे पत्थर नू जानना जेड़ा मैनू रोजाना सलाम करता है। सुभान अल्लाह। पाक पैगंबर फरमाते ने यो सल्लेमो अलैया, और मेरे सहाबा मक्के दे अंदर मैं ऐसे पत्थर नू जानना जेड़ा मैनू सलाम करता है। मैं जदों भी उधर लंघना ना वो पत्थर मैनू सलाम। पत्थरां ने भी मेरे पैगंबर दा शान समझिया है। ओए 5-6 फुट दा इंसान इन्हें मेरे पैगंबर दा शान नहीं समझिया। ओ यार आशिक रसूल कहना आसान है अल्लाह दे बंदो, ना मूसे रिसालत पर जान भी कुर्बान है, ना मूसे रिसालत पर जान भी कुर्बान है। नारे लगाना तो आसान ने यार, जान केड़ी देनी है, केड़ी जान देनी है, सिर्फ नारे ही लाउणा है ना, नारे लाई जाने हैं। ओए अल्लाह दे बंदो जाना ते सहाबा ने दितियां ने, ओए फिदाकारियां ते कुर्बानियां सहाबा इकराम ने दितियां ने। उन्होंने अपना माल भी लुटा दिता, उन्होंने अपने बीवी बच्चे भी लुटा दिते, उन्होंने अपना तन मन धन वतन भी लुटा दिता। ओए अल्लाह दे बंदियो, नबी अली सलातो सलाम दी सीरत नू पढ़ना चाहिए, आप दे किरदार नू पढ़ना चाहिए, आप दे अखलाक नू पढ़ना चाहिए, आप दे अखलाक नू अपनाना चाहिए। नबी पाक रुके ते नाल ही दरखत रुक गए। सुभान अल्लाह। पाक पैगंबर अली सलातो सलाम ने दोवां दरख्तां नू इशारा कीता, इधर मेरे वल वेखिया जे। नबी पाक ने इस तरह इशारा कीता दोवां हत्थां दे नाल, इस तरह इशारा कीता कि दोवें मिल जाओ, दोवें जुड़ जाओ, ताकि ओट बन जाए, पर्दा बन जाए, ते मैं कज़ाए हाजत कर लवां। मेरे पाक पैगंबर फरमांदे, नबी अली सलातो सलाम ने फरमाया मैं अल्लाह दे हुक्म दे नाल तुहानू कहिंदा दोवें जुड़ जाओ। दोवें दरख्त जुड़ जांदे ने। इन्हां ने नबी पाक अली सलाम दे हुक्म दा किन्ना एहतराम कीता। मेरे पाक पैगंबर दी हदीस दा किन्ना एहतराम कीता है। मेरे पाक पैगंबर दे जुमलियां दा किन्ना हया कीता है ते गैरत कीती है। ओए अल्लाह दे बंदे, ओ दरख्त भी जुड़ गए ने, तू मस्जिद दे अंदर वड़ के नहीं जुड़िया, तू सफ दे अंदर खड़े हो के नहीं जुड़िया। मेरे पाक पैगंबर दे इशारियां ते अल्लाह दी तौफीक दे नाल, अल्लाह पाक दे हुक्म दे नाल ते दरख्त भी आपस च जुड़ गए ने। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे पैगंबर ने दुनिया नू आपस दे अंदर जोड़न दी कोशिश कीती है, भरा नू भरा दे नाल जोड़न कोशिश की थी है। नबी पाक दे हुक्म दे नाल ते दरख्त भी जुड़ गए। तू अपने भरा दे नाल नहीं जोड़ सकिया, तू अपने भरा दे नाल अपना ताल्लुक सीधा नहीं कर सकिया, अपने मां बाप दे नाल अपना ताल्लुक सीधा नहीं कर सकिया, अपनियां भैणां दे नाल अपना ताल्लुक बेहतर नहीं कर सकिया। नबी पाक दे इशारियां ते दरख्त भी चल पे। मेरे पाक पैगंबर दे इशारियां ते अल्लाह की तौफीक दे नाल, अल्लाह दे हुक्म दे नाल ते दरख्त भी मिल जाते ने। मैं दुआ करना आमीन किया जे अल्लाह पाक सानू सीरतुन नबी ते अमल करन दी तौफीक अता फरमा। नबी पाक अली सलातु वसलाम, आप अली सलातु वसलाम दी जिंदगी मुबारक दा एक एक लम्हा साढ़े वास्ते नमूना है, साढ़े वास्ते आइडियल है, साढ़े वास्ते बेहतरीन मुजस्मा है, बेहतरीन नमूना और आइडियल है। वेखो ना, तुसी मोबाइल खरीदन जाते हो या कोई भी चीज़ खरीदन जाते हो, तुहानू डमी दिखाई जाती है, तुहानू उहदा कॉपी दिखाई जाती है कि यह कलर है, इस तरह का है, यह डिजाइन है, यह स्लिम है, स्मार्ट है, इस तरह का है, इहदे अंदर यह फीचर्स ने, यह फंक्शन ने। नबी पाक अली सलातो सलाम नू अल्लाह पाक ने साडे वास्ते बेहतरीन नमूना बनाया है कि जवानी गुजारनी है मेरे पैगंबर जैसी गुजारो, बुढ़ापा गुजारना है मेरे पैगंबर जैसा गुजारो। ए अगर तुसी सियासतदान जे मेरे पैगंबर दी सियासत नू देखो, अगर तुसी ताजर जे मेरे पैगंबर दी तिजारत नू देखो, अगर तुसी बाप जे ते मेरे पैगंबर दी शफकत और मुहब्बत नू देखो, अगर तुसी दोस्त जे ते मेरे पैगंबर दी दोस्ती नू देखो, अगर तुसी गरीब जे ते मेरे पैगंबर दे गरीबी दे हालात देखो, अगर तुसी अमीर जे मेरे पैगंबर दे फतह दे हालात देखो। ओए अल्लाह दे बंदो, एक एक जिंदगी दा लम्हा मेरे पैगंबर दा साडे वास्ते आइडियल ते नमूना है। हर बंदे ने, हर दरखत ने, हर पहाड़ ने, हर फरिश्ते ने, हर नबी ने मेरे पैगंबर दा हया कीता है, मेरे पैगंबर दा दी पहचान समझी है, मेरे पैगंबर दा शान और मकाम समझे है। लेकिन नहीं समझिया ते असी अल्लाह दे पैगंबर दा शान नहीं समझिया, असी अल्लाह दे पैगंबर दा मकाम नहीं समझिया। असी क्या है, बस कारी साहब तुसी 500 वाला तवीज़ कर दियो ते बस सत्ते खैरां हो जानगियां। मैनू बस ना
नमाज ना पढ़नी पवे तो मैं साल बाद मिलाद करा दिया तो कम सीधा रहेगा तो मैं सीधा जंती बन जावांगा ना। मेरे प्यारे भाइयो, अमली जिंदगी दे अंदर आगे बढ़ो, नेकी दे अंदर आगे बढ़ो, मेरे पैगंबर दी जिंदगी नू अपना नमूना और आइडियल समझो। जैसे मेरे पैगंबर ने खुशियाँ गुजारियाँ वैसे खुशियाँ गुजारो, जैसे मेरे पैगंबर ने गम गुजारे ऐसे तुसी अपने गम गुजारो, जैसे मेरे पैगंबर ने अपनी रात गुजारी। यार सानू ते ना वैसे दुख दी गल है, इंशाल्लाह मेरा दिल करदा है मैं इन चीज़ों पर भी ना एक बकायदा जुमा पढ़ावा। सानू ते सो के उठन का तरीका नहीं आता, सानू ते ब्रश करन दा मिसवाक करन दा तरीका नहीं आता, सानू ते ना चलन का तरीका नहीं आता कि साढ़े नबी पाक मिसवाक किवें करते सन, साढ़े नबी पाक लेटते किस तरह सन, साढ़े नबी पाक जो सुबह बेदार होंदे उठ के बैठते किस तरह सन, साढ़े नबी पाक अली सलात व सलाम मिसवाक किस तरह फरमाया करते। वे अल्लाह दे बंदे हो, यह चीज़ा सीखने वाली ने, इन चीज़ों उत्ते अमल करना चाहिए। मैं अल्लाह को दुआ करना आमीन क्या जे। अल्लाह पाक सानू नबी पाक का सच्चा मुहिब बना दे, सानू नबी पाक की सीरत उत्ते अमल करने वाला बना दे। हाजा मा कान इंदी वल्लाहु आलम बिस्सवाब व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।